अस्सलाम वालेकुम गाइस, ऐड टू फेवरेट साउंड। जब भी हम किसी वीडियोस के टिकटॉक पर साउंड को ऐड टू फेवरेट करते हैं तो जब हम ऐड टू फेवरेट साउंड्स में जाते हैं और वहां से यूज़ करने के लिए तो वहां पर हमें शो नहीं होता। तो आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि कैसे उसको आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अभी लाइव प्रूफ के साथ आपको करके दिखाऊंगा ऐड टू फेवरेट साउंड, और आपको यूज़ करके भी दिखाऊंगा। सबसे पहले हम इसको ऐड टू फेवरेट करते हैं। जब भी हम इसको यहाँ पर इसके साउंड को ओपन करते हैं, ऐड टू फेवरेट पे क्लिक करते हैं लेकिन शो नहीं होता। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। हम प्लस के आइकन पे क्लिक करते हैं, ठीक है। वीडियोस को यूज़ करने के लिए यहाँ से हम किसी भी फ़ोटो या वीडियोस को सिलेक्ट कर लेते हैं। जब हम ओरिजिनल साउंड पे क्लिक करते हैं साउंड यूज़ करने के लिए, फेवरेट्स पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें साउंड नहीं मिल रहा, हमें बिल्कुल नो फॉरवर्ड येट का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में यही प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ। आप इसको लाइव प्रूफ के साथ देखिएगा और आप भी अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिएगा। तो गाइज आपने क्या करना है, यहाँ पर हम बैक आते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी कोई भी आपको रिपोर्ट नहीं करनी, कोई भी किसी को मैसेज ही नहीं करना। सिंपली आप लाइव प्रूफ के साथ अभी मैं आपको साउंड यूज़ करके दिखाऊंगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से हम बैक आते हैं, बिल्कुल डिस्कार्ड करते हैं, ठीक है। और हम बैक आ जाते हैं, बिल्कुल हम बैक आते हैं कुछ इस तरीके से हम बैक आ जाते हैं, ठीक है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर हमें साउंड वीडियोस मिल जाती हैं, लेकिन यहाँ पर अब हम इसके साउंड को यूज़ करेंगे, किसी भी वीडियोस के साउंड को यूज़ करेंगे। हम इसको यहाँ पर ओपन करते हैं और ऐड टू फेवरेट हमने ऑलरेडी किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसको ऐड टू फेवरेट कर लिया, लेकिन अब हमने वीडियोस को यूज़ करना है, ठीक है। सॉरी, यहाँ पर हम जो है इसको वीडियोस को यूज़ करना है। अगर हम यहाँ पर ऐड टू फेवरेट करें तो हमें जो है यहाँ से ये वीडियोस को हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ से, लेकिन यहाँ पर हमने क्या करना है, हमने साउंड को यूज़ करना है। कैसे करना है, जब आपने वीडियोस को ऐड टू फेवरेट कर लिया उसके बाद आपने इस पे क्लिक करना है, ऐड टू फेवरेट वीडियो कर लो या साउंड को कर लो, जैसा कि आपने फर्स्ट में देखा। उसके बाद गाइज हमने यहाँ पर आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको पोस्ट कलेक्शन साउंड और इफेक्ट और प्रोडक्ट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। और भी काफ़ी प्लेलिस्ट कमेंट वगैरह यहाँ पर आपको काफ़ी चीज़ें मिलेंगी, लेकिन हमने साउंड को यूज़ करना है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे साउंड पे, ठीक है। जो ही हम साउंड पे क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर हमें वो साउंड, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वही साउंड है, हम इसको यहाँ से यूज़ भी कर सकते हैं। तो हम इसको यहाँ पर अगर क्लिक करें, ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज़ दिस साउंड पे क्लिक करें तो आप इसको यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप वीडियोज़ या किसी भी फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करके यहाँ से अपने वीडियो क्रिएट करके इसको अपलोड कर सकते हैं। तो गाइज़ कुछ इस तरीके से आप अपने किसी भी साउंड को ऐड टू फेवरेट साउंड को यूज़ कर सकते हैं। कोई भी आपने रिपोर्ट नहीं लगानी, कोई भी आपने कुछ नहीं करना, सिंपल इस तरीके से आप इसको किसी भी साउंड को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ आज की जो वीडियो थी यहाँ तक तो उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।